चलो पीछे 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 पीछे। भाई मैं तो अब अंदर नहीं जाऊंगा क्योंकि वहां अंदर से आवाजें आ रही हैं, मुझे इसी वजह तो सुनाई दे रहा है। अब पीछे घूम के देख लेते हैं क्या है क्या नहीं है। पर यहाँ पे हमें लगता है दिक्कत। इधर से दिखाओ, इधर से चलते हैं, इधर ही आवाज आ रही थी। अब लंबी वाली टायर चलाओ। हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आया हूँ बहुत ही खतरनाक सी जगह पे। यहाँ पे अच्छों की आने में पुंगी बच जाती है। यहाँ पे लोग रात को या शाम का समय हो तब भी आने में लोगों को बहुत ज्यादा परेशानी होती है। जैसा कि हम बता रहे हैं, नाम नहीं लेना चाहते हैं क्योंकि यहाँ तो हमने कहा चलो आज दिखाते हैं आप सब लोगों को यहाँ के बारे में, और क्या है या सही है या गलत है। लगभग रात के 11 बज चुके हैं। रात के लगभग 11:30 बज चुके हैं। 11:30 बजे हम यहाँ पे आए हुए हैं। बहुत ही जंगल और खतरनाक सी जगह है यहाँ पे, और आप लोगों को दिखाएंगे। चलो आप देखते हैं अंदर क्या है। डंडा कहाँ रख दिया तुमने? ओहो, कितनी खतरनाक। दिखाओ, इधर दिखाई दे रहा है? मुझे लगता है कुछ ना कुछ है गड़बड़। दिखाते रहो, कुछ ना कुछ है गड़बड़। और रात में आना यहाँ पे तो बड़ा मुश्किल है। और जैसा कि मैं सोच रहा हूँ या कोई चीज ऐसी है जो हमें हिंट दे भाई, नहीं तो हम अंदर आने के लिए तैयार हैं। दिखाओ, ये देखो कितना उजाला है। ओहो, कितना साफ पड़ा इधर। दिखाओ कितना साफ पड़ा इधर। वो है दोस्तों पूरा ही जंगल। चारों तरफ दिखाओ, पूरा ही जंगल है। कुछ आवाज आ रही है? आवाज आ रही है आवाज आ रही कुछ? पता नहीं आप लोगों को सुनाई दे रहा है कि नहीं दे रहा? आवाज आ रही है। आ रही है ना आवाज? चलो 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 आजा बाहर आजा। चलो, रात का समय है। रात का समय है और भाई आवाज आ रही है। आप लोगों को शायद नहीं सुनाई दे रहा है, पर मुझे तो डर लग रहा है भाई। मैं तो नहीं जाऊंगा वहां पर। आप लोगों को स्पॉइल करके दिखाना था, पर इधर क्या है यार? कुछ नहीं है भाई साहब। ये इधर छोटा सा तालाब है। ये देखो दिखाई दे रहा है आप लोगों को? दिखाई दे रहा होगा। भाई मैं तो अब अंदर नहीं जाऊंगा क्योंकि वहां अंदर से आवाजें आ रही हैं, इसी वजह से नहीं जाऊंगा। पता नहीं क्या है क्या नहीं है, इसीलिए दिक्कत हो रही है। हमने चलो अब नहीं जाऊंगा भाई। देखते हैं साइड चारों तरफ से देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे अब मैं जो भी है, अब इसके बारे में जो भी मैंने यहाँ पे महसूस किया है या जो हमें सुनाई दिया है, उसके बारे में हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे क्या होने वाला है यहाँ पे। इधर चलो, पीछे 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 पीछे। ओहो, क्या है? चल दिखा। यहाँ पे कुछ था। इधर टॉर्च लगाओ। इधर कुछ नहीं है यार, लेकिन यहाँ पे कुछ खड़ा हुआ था। कुछ नहीं है यहाँ पे। इधर देखा, इधर भी कुछ भी नहीं है यार। ये तो मुझे भाई, अगर कोई चीज है तो उस चीज की हमें हिंट दें ताकि हम आपको समझ पाए और जान पाए। नहीं तो भाई हमारी तो पुंगी बजने वाली। भाई कुछ दिखाई नहीं दे रहा यार। इधर बहुत बड़ा तालाब है। दिखा, हाँ इधर तालाब है। ओह, आवाज आ रही होगी आप लोगों को किस चीज से। और यहाँ पे तो भाई बहुत खतरनाक जगह है। मैं अंदर नहीं जाऊंगा। आप लोग देख रखे हैं, इधर दिखाओ, झाड़ी है पूरी एकदम। मैं नहीं चाहूंगा भाई, पर अगर है और हमें वो हिंट दे रहा है, मैं नहीं जाऊंगा। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लोगों को शेयर करें, और ऐसे ही वीडियो बार बार देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। कल आवाजें अंदर से आ रही थी, इसीलिए मैं नहीं जा पाया हूँ। तो बहुत ज्यादा वहां पे पता नहीं क्या है क्या नहीं है। तो जिस तरह से लोगों ने बताया था कि वहां पे जाना मत, और मैंने जिद करी थी, हमने कहा मैं जाऊंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा, पर अफसोस मैं नहीं जा पाया। तब तक के लिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।